मैं तुम्हारा पापा नहीं हूँ, तुम्हारे पापा तो बहुत बालों वाला है। पापा पापा मैं आ गया। अरे बाबा, मैं तुम्हारे पापा नहीं हूँ, तुम्हारे पापा तो दो पैर वाला है। फिर तुम क्या मेरे पापा हो? अरे नहीं नहीं, मैं तुम्हारे पापा नहीं हूँ, तुम्हारे पापा तो गाते समय क्वैक क्वैक करता है। मैं मेरे पापा को जल्दी से ढूंढता हूँ। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और क्या तुम ही हो मेरा पापा? हाँ मेरे बच्चे, मैं ही तेरा पापा हूँ।